अमन और शांति नाम के लिए प्यार भरी शायरी लेकर आए हैं। तो चलिए दोस्तों शायरी स्टार्ट करते हैं। चलो बारिशों के मौसम में भीग जाते हैं, चलो बारिशों के मौसम में भीग जाते हैं, फिर से एक दूसरे के करीब आते हैं, फिर से एक दूसरे के करीब आते हैं। अपनी पुरानी गलतियों को भूलकर, अपनी पुरानी गलतियों को भूलकर चलो एक दूसरे के प्यार में खो जाते हैं, चलो एक दूसरे के प्यार में खो जाते हैं।